पेंचर देखा कितने पेंचर देखा रहा हूँ पेंचर संभव पेंचर ना तो वीडियो सिस्टम समझाया तो अस्सलामुअलैकुम। आज ये कच्चा पंचर लगेगा मन हो रहा है। ये पंचर अब बिल्कुल बारीक पंचर है, आप देख सकते हैं जैसा कि पुश की मदद से इसकी घिसाई की जा रही है। घिसाई होने से पंचर पकड़ काफ़ी अच्छी होगी। उससे पहले ये ट्यूब अप्लाई की जाएगी और इसे अच्छे से लगाया जाएगा। उसके बाद ही इसके ऊपर पंचर काबू होगा। अभी भाई इसके ऊपर पंचर अप्लाई करेंगे हम। ये पंचर जो है काफ़ी अच्छा चल जाता है। जोड़ का पंचर खुल सकता है मगर कहीं और लगा हुआ पंचर नहीं खुलता। ट्यूब के अंदर अब 3 जोड़ आ रहे हैं, पहले एक ही आता था। कंपनी ने जो है काम अच्छा नहीं कर रही, 3 जोड़ दे रखे हैं एक ट्यूब के अंदर, जो बिल्कुल ही गलत है। अब हमारा पंचर रेडी हो चुका है। बहुत बढ़िया लाइन है थैली लाइन तो पर पेंचर सही कौन लगा